तो आज हमारी शॉप पे आया था पैनासोनिक का AG-X20। तो इसका टेलीवाइट प्रॉब्लम कर रहा था। जब इसको ऑन करके टेलीवाइट हल्का सा भी टच कर रहे थे तो वो अपने आप ऑटोमेटिक ज़ूम होने लग रहा था। तो सबसे पहले हम लोग इसको कैमरे को पूरा खोल लेते हैं और इसका टेलीवाइट को अलग करके चेक करते हैं। तो इसका टेलीवाइट जो होता है वो ख़राब हो चुका था, तो जो कि ये रहा इसका टेलीवाइट। तो इसको चेंज करके हम लोग जब दोबारा कैमरे को चेक करते हैं तो कैमरा अभी एकदम ओके हो चुका था। बाकी अभी एकदम जूम एकदम अच्छे से वर्क कर रहा था।